हे, मेरा नाम एंड्रे है और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं एक हॉरर मूवी का हीरो बना। 2 साल पहले मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करने के लिए होम टाउन से कैपिटल सिटी गया। मुझे डॉर्मेट्री बिल्कुल पसंद नहीं है, इसीलिए मैंने निश्चय किया कि मैं एक अपार्टमेंट को किराए पर लूं। मुझे एक सुटेबल अपार्टमेंट मिल गया और मैं उसमें अपने पेरेंट्स से अलग फ्री होकर रहने लगा। मैंने एक 2 रूम सेट किराए पर लिया, जिसका किराया 1 रूम अपार्टमेंट से भी कम था। उस अपार्टमेंट में 2 कमरे थे, लेकिन मैं एक ही कमरा यूज कर सकता था क्योंकि दूसरा कमरा हमेशा लॉक रहता था और मालिक ने मुझे उसकी चाबी नहीं दी थी। मैं उदास था, लेकिन साथ ही बहुत उत्सुक भी था ये जानने के लिए कि इसके अंदर क्या है। ये तो एक विश्वसनीय बात है कि अनजान चीजें अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। कमरा क्योंकि बहुत बड़ा था, इसीलिए मैं उसी एक कमरे को यूज करता था। दूसरे कमरे के बारे में तो भूल ही गया था। उस अपार्टमेंट में मैं पहली रात से ही ठीक से नहीं सो पाया। मैं पड़ोसियों से बहुत नाराज था क्योंकि वो सारा वक्त बिना रुके बातचीत करते रहते थे। 2 दिन तक ये चलता रहा और आखिर में मैंने सुबह उनसे ये मामला सुलझाने का फैसला किया। मैंने डोरबेल बजाई, लेकिन कोई बाहर नहीं आया। ऐसा लगा मानो घर में कोई है ही नहीं। लेकिन अभी 5 मिनट पहले ही तो मैंने बातचीत सुनी थी। मैंने अपने अपार्टमेंट के मालिक से इस बारे में बात की और मैं ये सुनकर हैरान रह गया कि इस अपार्टमेंट में पिछले 2 साल से कोई नहीं रह रहा था। ये अपार्टमेंट बैंक का था और वो इसे बेच नहीं पा रहे थे। अब सवाल ये है कि अगर उस अपार्टमेंट में कोई नहीं रह रहा था तो फिर मुझे किसकी बातचीत सुनाई देती थी? ये आवाज ऊपर वाले पड़ोसियों की, जिसमें एक ग्रैंड पेरेंट्स कपल और जिसमें एक सिंगल ग्रैंडफादर रहते थे, उनकी नहीं हो सकती थी। वो यकीनन रात को सोते थे। मैंने एक फैसला किया था, ये पता लगाने का कि ये आवाज कहां से आती है। रात हुई और बातचीत फिर शुरू हो गई। मैंने सुनना शुरू किया। इन आवाजों को सुनकर मुझे ठंडा पसीना आ गया। ये आवाज अगले अपार्टमेंट से नहीं, बल्कि उसी बंद कमरे से आ रही थी। मैंने ये सब हॉरर मूवी में बहुत बार देखा था और कभी नहीं सोचा था कि ऐसा मेरे साथ होगा। मैंने अपने आप को समझाया कि मुझे डरना नहीं है। सबसे पहले तो मुझे अपार्टमेंट के ओनर को फोन करना था, जिसके लिए मुझे सुबह तक इंतजार करना था। सुबह होते ही ओनर को फोन करके कमरे से आती हुई आवाज के बारे में बताया। मुझे एक छोटा सा स्पष्ट जवाब मिला, अगर तुमको कुछ अच्छा नहीं लगता है तो छोड़ दीजिए। ये तो स्पष्ट हो गया था कि मुझे उससे कोई भी जवाब नहीं मिलेगा। इसीलिए मैंने निश्चय किया कि मैं खुद ही उस कमरे का दरवाजा खोलकर पता लगा लूंगा और मैं अपने आप को दरवाजा खोलने के लिए तैयार कर रहा था, मानो कि मुझे किसी जॉइंट को मारना हो। लेकिन मैं कर भी क्या सकता था? मुझे वो पंडोरा बॉक्स खोलना ही था। जैसा कि मैं अपने आप की हिम्मत बढ़ा रहा था और तैयारी कर रहा था कि मैंने एक अजीब चीज महसूस की कि वो सब आवाजें अब खत्म हो गई थी। रात के 1 बज चुके थे और बातचीत की आवाज नहीं सुनाई दे रही थी। तब मैंने पेपर क्लिप और स्क्रू ड्राइवर लेकर सावधानी से दरवाजा खोलना शुरू किया। ये काम मेरे बचपन में मेरे अंकल ने मुझे सिखाया था और आज ये मेरे काम आ गया। मैं दरवाजा धीरे से खोलकर अंदर आ गया। कमरे में बहुत अंधेरा था और स्विच नहीं मिल रहा था। उसी क्षण बिल्कुल नजदीक से बातचीत सुनाई दी। मैं अपनी जगह पर खड़ा रहा और बिल्कुल नहीं हिला। मैं सोचता रहा कि मैं यहां क्यों आया, मैं अपने कमरे में सोया क्यों नहीं। मैं अपनी जिंदगी में इतना कभी नहीं डरा था। अचानक से मैंने देखा कि मेरे कमरे में कोई आया है और मैं बहुत ज्यादा डर गया। किसी ने दरवाजा खोलना शुरू किया। मैं डर से बेहोश हो गया। मेरी आंख हॉस्पिटल में खुली और मैंने मेरे सामने मकान मालिक और बूढ़ी अम्मा को देखा। मैंने उनसे पूछा कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, तो उन्होंने बताया कि मैं बेहोश हो गया था और उन्होंने मेरे लिए एम्बुलेंस बुलाई। मैंने उनको अपनी कहानी सुनाई और उन बूढ़ी अम्मा ने बताया
कि उन्हें नींद में बातें करने की आदत है और वो इसी कमरे में रहती थी। उन्होंने अपना कमरा बंद रखा था ताकि उन्हें मिलने कोई ना आए। सुबह जल्दी बाजार जाती थी और मेरे घर पहुंचने से पहले ही वापस आ जाती थी। उन्होंने मुझे इस बारे में नहीं बताया था क्योंकि उन्हें लगा कि मैं इस कारण से अपार्टमेंट में नहीं रहूंगा। ये एक ऐसी कहानी है जिसमें मेरी उत्सुकता और फैंटेसी ने एक टीम बनाकर मेरे साथ काम किया।